देखो जी, सर्दी में ठंड लगती है तो सर्दी को भगाने के लिए हमें बेसन का हलवा बनाना चाहिए। इसमें हमने 2 चम्मच घी डाला है और 2 चम्मच बेसन डाला है और अब इसको हम मीडियम गैस पे सेक रहे हैं। कभी मीडियम कभी स्लो, कभी मीडियम कभी स्लो। तो इसको सुनहरा भुना तक सेक लेंगे, भूरा होने तक, मतलब सुनहरा भूरा होगा नहीं, इसको सेक लेंगे। अब ये सिक रहा है, 5 मिनट में लगभग ये पूरा सिक जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने गर्म पानी रख रखा है। ये गर्म पानी है, गुनगुना पानी। अब इस गुनगुने पानी को इसमें अंदाजे से डाल देंगे, ज़्यादा पतला नहीं करना है, ये धीरे धीरे डालना है, जितनी ज़रूरत हो उतनी। ये 2 कप पानी था। इसमें हम डाल लेंगे खांड। तो खांड ये थोड़ी मोटा अंदाजा, जितना मीठा चाहिए उतना डाल देंगे। करीब करीब 3 चम्मच। हम इसको चलाते रहेंगे जब तक हलवा घी नहीं छोड़ देगा, तब तक। जब घी छोड़ देगा समझ लेना कि हमारा हलवा तैयार है। चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट डालो, लेकिन मैं इसमें कुछ नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरा गला ख़राब हो रहा है, इसलिए मैंने बेसन का हलवा बनाया है सिंपल। तो घी छोड़ देगा तो हलवा बन के तैयार हो जाएगा। ये कढ़ाई भागती है, इसलिए मुझे इसको पकड़ना पड़ता है ऐसे करके, ऐसे। धीरे धीरे हलवा भी छोड़ना है। बना रहे बेसन का हलवा, कोल्ड कफ हो जाता है तो रात में बेसन का हलवा खा के सो जाओ, और पानी में कुछ नहीं पीना है, खा के सोना है, खा के इसको सो जाओ। पहले पानी पी लूँगी जो पीना है, मैंने गुनगुना पानी। और ज़्यादा प्यास लगती है तो गुनगुना पीना है रात में पानी, कम से कम 2 घंटे तक कुछ नहीं पीना है। हलवा खाने के बाद 2 घंटे तक कुछ नहीं खाना पीना। ये हमारा हलवा बन के तैयार, इसको हम खा सकते हैं। देखो डालते हैं प्लेट में, ये घी छोड़ दिया, ये हमारा हलवा बन के तैयार है। देखो मुझे खांसी भी आ रही है, इसलिए मुझे ये हलवा खाना है। ये हलवा बहुत ही स्वादिष्ट होगा। ये बेसन का हलवा बन के तैयार है। कैसा लगा? आपको अच्छा लगे?